जोरदार एक्सीडेंट हुआ है। शाम रोज की गाड़ी है, पुल से कूद गई गाड़ी। बहुत खतरनाक एक्सीडेंट हुआ। फ्रंट का एक्सल टूट गया इसका, आप देख सकते हो। फ्रंट का एक्सल टूट गया इस गाड़ी का, देख सकते हो। ये पत्ता का बनी पेट्रोल की टंकी फट गई इसकी, क्लच की फाटक टूट गई। पुल से कूदने का हादसा हुआ है। इसकी भाषा में बोलते हैं इसको, आम भाषा में इसको 49 बोलते हैं। बताया जा रहा है कि ड्राइवर काफ़ी गंभीर चोट है।